मैं हूं चित्रांशी। और दोस्तों, एक बड़ा खूबसूरत सा सॉन्ग है, मैं शायर तो नहीं, इसकी रिक्वेस्ट भी आई थी। तो आइए देखिए इसके नोट्स और कॉर्ड्स कीबोर्ड पर कैसे चलते हैं, इसके फिलर कैसे चलते हैं। आइए चले कीबोर्ड की ओर। ये गाना बेसिकली ई माइनर से है। इसके नोट्स हैं। स्टार्टिंग इसकी होती है लेफ्ट हैंड पे ई माइनर कॉर्ड, अब इसके बाद दोस्तों एक रन आता है। इसमें रन हम लोग लेंगे, ई माइनर कॉर्ड इधर रखेंगे और इधर एक बार और यही चीज, और एक बार यहीं से ये इसकी स्टार्टिंग म्यूजिक थी। एक बार हम फिर से प्ले कर देते हैं इसको। अब इसके बाद दोस्तों स्लो में गाना स्टार्ट होता है। मैं शायर तो नहीं, एक बार और, मैं शायर तो नहीं। अब एक रन आता है, इसको आप हायर ऑक्टेव में भी ले सकते हैं। मगर यहां पर दोस्तों B7 कॉर्ड, जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी एक बार हम फिर से बजा देते हैं इसको। दोस्तों इसका इंटरल्यूड आता है। फिर से देखिए इसको। फिर स्टैंजा इसका, फिर से देखिए दोस्तों।
एक बार इसको फ्लो में बजा देते हैं। इसके बाद एक बार इसको फिर से प्ले करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको इसके नोट्स और इसके कॉर्ड्स फिलर्स समझ में आ गए होंगे। आप इनकी प्रैक्टिस करिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम उसका आंसर देंगे। दोस्तों मेरे चैनल का नाम साउंड ऑफ प्लेक्ट्रम है। अगर आपको ये पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। तो दोस्तों कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेसन में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ।